ओके, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग बच्चों। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सर। आफीफ, आर यू देयर? यस सर। ओके, गुड मॉर्निंग नहीं सुना इधर है क्या? गुड मॉर्निंग नहीं सुन रहा है? ओके, लास्ट कौन सा प्रॉब्लम किया था? लास्ट कौन सा किया था हमने? जीतू, ओ जीतू, जीतू, जीतू इज देयर और नॉट? जीतू है कि नहीं? आज जाके तुम लोग बुक्स ले लेना क्लास में जाके, नोट्स हैव कम 12th, सो प्लीज डोंट फॉरगेट। कल से क्या मालूम लॉकडाउन है क्या है, डोंट अंडरस्टैंड। जीतू, आर यू देयर? जीतू, आर यू देयर और डोंट? बोल ही नहीं रहे, मेरे को आवाज जा रही है। वी हैव डन टिल क्वेश्चन 58, आई थिंक। ओके, क्वेश्चन 58 वी हैव डन ना? ओके, आफ्टर 58 आई वुड लाइक यू टू रीड 59। 59 पढ़ो जरा। A potentiometer wire has a length of what, sir? Read 59. A potentiometer wire has a length of 4 meter and a resistance of 5 ohm. What resistance should be connected in series with the potentiometer wire and a cell of EMF 2 volt having internal resistance 1 ohm to get a potential gradient of 10⁻³ volt per centimeter? Potential gradient of 10⁻³ volt per centimeter. Remember one thing, this is meter, all right? And this is centimeter. So this will not do. How to convert centimeter to meter? How to convert centimeter to meter? Tell me. 1 centimeter is how many meter? Aska? 10⁻¹ volt per meter. अपने form steps तो यहाँ पे लिखा है, what is sigma? R by L. R is 5, this is 4 ohm per meter. This is sigma. Then what is I? P upon bada R plus chota R plus X. Capital is 2. Bada R is 5. Plus chota R is 1 plus X. We have to find external resistance. Therefore, I equal to what? 2 upon 6 plus X. What is potential gradient? Sigma into I. Potential gradient is 10⁻¹, and 1 upon 10. Sigma is 5 by 4 into 2 upon 6 plus X. And therefore, 1 upon 10 equal to 2 duni 4. That is 5 upon 12 plus 2x. And therefore, 12 plus 2x equal to 50. Therefore, 2x equal to 38. X equal to 19 ohm. एक बार फिर से प्रॉब्लम रिपीट करो। Should I repeat the problem again? देखो प्रॉब्लम क्या था, एक पोटेंशियोमीटर वायर था, उसकी लेंथ 4 मीटर, उसके रेजिस्टेंस 5 ओम था, मतलब R और L दोनों दिया हुआ। उसको कनेक्ट किया एक सोर्स पे जिसका EMF 2 वोल्ट था, उसका इंटरनल रेजिस्टेंस 1 ओम था और पोटेंशियल ग्रेडियंट आई 10⁻³ वोल्ट पर सेंटीमीटर। तो 1 सेंटीमीटर इज 10⁻², मीटर 10⁻², ऊपर गया तो 10⁻¹ वोल्ट पर मीटर। वी हैव टू फाइंड व्हाट रेजिस्टेंस शुड बी कनेक्टेड इन सीरीज, दैट मींस दे वांट x। तो सबसे पहले व्हाट इज सिग्मा, r / l।
5 by 4 ohm per meter. I is what? E upon R plus theta R plus X. E has 2. Capital R has 5. Small r has 1. और x को ढूंढना है हमको. तो I is equal to 2 upon 6 plus X. ये second step भी होता है. Third step is what? PG equal to sigma A. 10 is to minus 1 means 1 upon 10. Sigma is 5 by 4 into I is 2 upon 6 plus X. तो दो दुनी क्या? नीचे दो आया. तो 1 upon 10 equal to 5 upon 2 को अंदर मल्टीप्लाई किया 12 plus 2X. तो फिर 12 plus 2X equal to 50. 12X equal to 38. क्योंकि 50 minus 12. X equal to 19 ohm. That's the answer. कॉपी किया सभी ने कि कॉपी करना अभी बाकी है. कॉपी हो गया. आलोक गुप्ता, आलोक गुप्ता. यस सर, यस सर. ओके, आज आवाज एकदम क्लियर आई है तुम्हारी. ओम मिस्त्री, आर यू देयर? यस ओम मिस्त्री. ओके, इसके बाद मैं चाहता हूँ 61 करो. 61 एकदम आसान प्रॉब्लम है. 61 इजीएस्ट प्रॉब्लम ऑफ ऑल. रीड 61. जीतू, जीतू आज गायब है क्या? नहीं नहीं सर, हूँ हूँ. तो जरा जोर से आवाज कर. आवाज मेरी शायद मेरा वॉल्यूम कम है क्या? देखता हूँ. हाँ पढ़ो जीतू. So, in a potentiometer arrangement, a cell of EMF 1.25 volt gives a balance point at 35 centimeter length of the wire. If the cell is replaced by another cell, the balance point shifts to 63 centimeter. What is the EMF of the second cell? So, 1.25 volt. What's the balance at point 35 centimeter? 35 centimeter. And so, if the cell is replaced by another cell, the balance point shifts to 63. Anybody can tell me what symbol I should use? जब ये वाली cell की balancing length इतना था, क्या cell होगी कि balancing length इतना हो जाए? What should I write? Tell me. क्या ये मैं बोल रहा हूँ कि balancing length इतनी है? क्या E L L E? मेरे को E ढूँढना है. Anyone who can put some point? कि sir ऐसा करो ना, ये this is the method to do it. बोलो बोलो. इसको बोलेंगे E1 L1, इसको बोलेंगे L2 और इसको बोलेंगे E2. एंड वी नो सब्स्टिट्यूशन मेथड. फाइनल रिजल्ट क्या था सब्स्टिट्यूशन मेथड का? व्हाट इज द फाइनल रिजल्ट ऑफ सब्स्टिट्यूशन मेथड? E1 अपॉन E2 इक्वल टू व्हाट? L1 अपॉन L2. E1 is 1.25, E2 we do not know, L1 is 35 and L2 is 63. 7 5 35 or 7 9 63 and therefore E2 1.25 into now upon 5 and we will simplify this. E2 ka answer aayega 2.25 volt. हाँ हो गया बच्चों. डियर स्टूडेंट्स हो गया क्या? ओके, इसके बाद करिए
61 हुआ ना, 61 के बाद आई वुड लाइक यू टू डू 64 पढ़ो जी तू. So when two cells of a EMF E1 and E2 are connected in series, so as it's assist each other, their balancing length on a potentiometer is found to be 2.7 meter. When the cells are connected in series so as to oppose each other, the balance length is found to be 0.3 meter compared to the EMF of the two cells. Balancing length is 0.23 centimeter. Sorry, sir. 0.3 meter. Compare the EMF, yani even by two. इससे इजी प्रॉब्लम भी हो नहीं सकता. देखो. सुनो प्रॉब्लम, आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन, आई एम गोइंग टू आस्क व्हाट द प्रॉब्लम इज. ध्यान से सुनो आप लोग. देखो दो सेल्स थे E1 E2, देखो दोनों को इस तरह से कनेक्ट किया कि देवर असिस्टिंग इच अदर, दोनों हेल्पिंग कर रहे थे. एनीबडी कैन टेल मी व्हाट विल बी रिजल्टेंट EMF अगर हेल्प करती है तो? दोनों E1 E2 आपस में एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे तो व्हाट इज द नेट EMF? Anyone? So E1 plus E2, that is the right answer. So jab E1 plus E2, that time balancing length is L1, yeah, L1. Jab oppose karti hai, E1 minus E2, the whole time the balancing length is L2, yani 0.3 meter. Dono bolte hai, what must be E1 by E2? What must be E1 by E2? मुझे प्रॉब्लम बताएगा उसका. प्रॉब्लम बताओ मेरे को उसका, मुझे प्रॉब्लम बताओ. कोनेन प्रॉब्लम बताओ, मार्च प्रॉब्लम बताओ, कोई तो बताओ. कितनी सेल्स हैं उसका? 5 सेल है कि 3 सेल है कि 2 सेल है? अरे बाप रे, मार्च कितनी सेल है? वो मार्च कितनी सेल है? हाउ मेनी सेल? तो फिर बोलना, बोलने में को क्या तकलीफ है? एंड टेल मी, जब असिस्ट करती है तो व्हाट इज द बैलेंसिंग लेंथ? कितना दिया है? 2.7. कितना दिया है जब 2.7 meter? और जब अपोज करती है तो 0.3. And we have to compare the, so ye bahut easy problem hai. Direct formula E1 by E2 equal to L1 plus L2 upon, isko summation difference method kiya tha na, L2.7 plus 0.3. Chhe chok 24, chhe panje 30. 5 to 4. यानी कि 1.25. कितने लोगों ने फॉर्मूला बुक बनाना चालू कर दिया और फॉर्मूला बुक बना दी? उष्णा तुमने बनाई फॉर्मूला बुक? समेकिंग. तुम बना, जितनी बनाई है उतनी दिखाओ सब बच्चों को. जरा वीडियो चालू करके दैट बुक, आई वांट टू सी हाउ यू आर मेड. मुझे लगता है बेस्ट बनाई होगी तुमने. वीडियो चालू करके दिखाओ सर. अभी मेरा सबका फोन आएगा कि मेरे को भेज दे, उसके फोटो खींच के मैं भी बना लूंगा. धपा धप सब लोग कॉपी मारना चालू कर देंगे, विच इज वॉट आई नेवर वॉन्टेड.
कोई अपना दिमाग लगा के बनाना चाहिए सभी को, पढ़ाई करते करते तो बनाया मैं। हाँ? क्या बनाया सर मैंने? दिया दिखाओ दिखाओ देखो, काम तुम लोगों को करना पड़ेगा। हाँ यस, लेट मी सी वन सेकंड, वन मिनट। ग्रेविटेशन फॉर्मूले, यस हाँ ठीक है। लास्ट पेज पे बनाया है कि फर्स्ट पेज पे? ये किसका है? हुज इज दिस? लास्ट लास्ट पेज पे फॉर्मूला बुक लेने स्टार्टिंग से बनाने का। किसका ये वर्क? आलोक गुप्ता, आलोक का। और उसने तुम बताओ सर? अभी नहीं, मैं फोटो भेज दूंगी आपको। क्यों? आलोक ने बताया ना, मस्त काम किया आलोक ने सर। मैं लैपटॉप लो। ठीक है चलो ओके। देखो ये हो गया, इसके बाद लास्ट प्रॉब्लम ऑफ दिस, दैट इज क्वेश्चन 65। क्वेश्चन 65 रीड करो बच्चे। जितू रीड करो क्वेश्चन 65। हाँ सर। Potentiometer wire has a length of 10 meter and a resistance 20 ohm. Its terminals are connected to a battery of EMF 4 volt and the internal resistance 5 ohm. What are the distance at which the null points are obtained when two cells of EMF 1.5 volt and 1.3 volt are connected so as to the first assistant and second assistant, first assist and oppose each other? L1 when assist, मैं explain करता हूँ, I'm going to ask. मैं explain करता हूँ problem. ध्यान से सुनो आप लोग. I am going to ask. Nobody और अपना unmute करा जिसका नाम लूंगा वो. एक था potentiometer wire, इसकी लंबाई थी 10 meter, उसका resistance था 20 ohm. कनेक्ट किया एक सेल को जिसका ईएमएफ 4 वोल्ट था, मेन ड्राइवर सेल जो ऊपर रहती है ना वो, उसका इंटरनल रेजिस्टेंस था 5 ओम वहां पे जो ऊपर रहती है। दो सेल है, एक का ईएमएफ 1.5 वोल्ट, एक का ईएमएफ 1.3 वोल्ट। जब वो दोनों असिस्ट कर रही थी ना तो बोलते बैलेंसिंग लेंथ कितना, जब वो दोनों अपोज कर रही थी तो बैलेंसिंग लेंथ कितना, दैट इज व्हाट इज द प्रॉब्लम। मुझे ये बताएगा हुसैन दागीना वाला, प्रॉब्लम बता। तुम्हारी ऐसे झूठे लोग सुबह सुबह झूठ बोल रहे हो। ओके वैष्णवी, वैष्णवी यस सर, प्रॉब्लम बता। प्रॉब्लम मैंने आप बोल मुर्तजा, प्रॉब्लम बता मुर्तजा। सर अ पोटेंशियल वायर हैज अ लेंथ ऑफ 10 मीटर सर, रेजिस्टेंस ऑफ 20 ओम। It is connected to a battery of EMF 4 volt. So, uska internal resistance 5 ohm hai. Aur the battery is 2 batteries are there, one of 1.5 volt and second of 1.3 volt. So, L1 when assist and L2 when oppose each other. That's very good. What is that? So first let's see, R by L, 20 by 10, dikh raha hai na? 20 by 10, 2 ohm per meter. Then I,
इक्वल टू ई अपॉन आर प्लस छोटा आर प्लस एक्स, ई कितना दिया है 5, बड़ा आर कितना दिया है 20, छोटा आर कितना दिया है 5, एक्स दिया नहीं है, तो 5/25 यानी 1/5, व्हाट इज पोटेंशियल ग्रेडियंट सिग्मा इनटू आई, यानी कि 2.5 वोल्ट पर मीटर, देन ई1 प्लस ई2, ये ना खत्म, जब असिस्ट कर दिए हैं तो ईएमएफ भी ई1 प्लस ई2, जब अपोज करेगी तो ई1 माइनस ई2, बिकॉज ई1 इज मोर देन ई2, फटाक से आंसर लाओ। ई 4 है कि 5 है? अरे ये गलत है, ई 4, eight upon twenty five volt per meter. क्योंकि मैंने ई 5 वोल्ट लिख दिया था भाई मिस्टेक, ई 4, यू हैव टू बी वेरी केयरफुल इन सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यूज। कोनन आर यू फॉलोइंग? कोनन कुरैशी, कोनन कोनन कुरैशी, जाग रही है। ओके, हमारी आवाज एकदम धीमी आ रही है। पीजी पांच अपॉन आठ, पॉइंट 625 मीटर। That's the answer. मिटा दूँ इसको, मिटा दूँ? Yes, everyone, tell me. Yes, sir. Sir, yeah. Sir, can you give us a recap of electrostatics chapter? अभी तुमने पहले भी I think we and sir we and miss had done it, but sir we are not properly understanding. Sir, miss completes the chapter within like 2 to 3 classes, and we are unable to understand.
Okay. Have you talked to her directly? No, sir. Nobody. Nobody is telling, ma'am. अरे nobody is telling, ma'am. अभी जो पढ़ाता है तुम उसको नहीं बोलोगे किसी और को बोलोगे. This is not you know. Sir, I think due to online medium, sir. अरे last year online लिया ना मैडम ने 12th standard के बच्चों को. एक तो मेरे को भी तकलीफ होती है कितना बोलता हूँ बोलो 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 nobody is interested you know आदमी थक जाता है. फिर यू इफ यू डोंट शो इंटरेस्ट टू अस तो आदमी भी वन साइडेड होके मैं तो कितना कोशिश करता हूँ कि कुछ बुलाऊं बुलाऊं इतना सबको हाथ जोड़ना पड़ता है कि प्लीज बोलो. तुम लोग एक काम करो ना जैसे ही जैसे मैं पढ़ा रहा हूं जैसे ही मेरा पार्ट समझ में नहीं आता है तो अटैक करो कि सर ये मेरे को नहीं समझा. नोबडी विल ब्लेम यू फॉर दैट कि क्यों नहीं समझा. मैं रिकैप लूंगा ये मेरा प्रॉमिस है लेकिन तुम लोग एक ये चालू मत रखो ऐसे कि वो भी पढ़ाएंगे सर को रिकैप करने को बोलेंगे. ओके सर. इज दैट क्लियर. क्योंकि मुझे याद है मैंने कूलम लॉ पढ़ाया था आपको. यस सर. इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का याद है. यस सर. तो प्लीज फॉलो दिस. यू बी फ्रेंडली विथ ऑल द टीचर्स. टॉक टू द टॉक विद एवरी वन ऑफ यू. सब लोग अपने अपने शेल में घुस जाते हैं. काय को बोलूं मैं क्यों बोलूं. गुड मॉर्निंग करने दो उसको. आई एम नॉट गोइंग टू से गुड मॉर्निंग. मतलब नाम लेना पड़ता है. अफीफ कैन यू लिसन टू मी. अफीफ बोलता है हाँ तो गुड मॉर्निंग क्यों नहीं बोल रहे. आई डोंट लाइक टू से गुड मॉर्निंग टू यू. इट इज अ बैड मॉर्निंग एंड यू आर सेइंग गुड मॉर्निंग. आपके लिए गुड है हमारे लिए गुड नहीं है. ऐसा है क्या. नो सर. अफीफ नो सर. नो सर. बोलते नहीं है. यू नो आई विल टेल यू टीचर को मजा कभी आएगा मालूम है. सब लोग बोलो कुछ नहीं रॉन्ग बोलो राइट बोलो. यू नो ऐसा लगता है कि आई एम इन द क्लास. इधर लगता है मैं दीवालों से बात कर रहा हूँ. व्हेन यू डोंट स्पीक एनीबडी. अभी कौन सा चैप्टर ले रही है मैडम. व्हिच चैप्टर शी इज टेकिंग. सर आई थिंक सेमीकंडक्टर डिवाइसेस इन 12th स्टैंडर्ड. हां तो उधर द मोमेंट यू डोंट अंडरस्टैंड स्ट्रेट अवे रेज योर वॉइस विथ ऑफ कोर्स विथ रिस्पेक्ट. यस सर. वो भी नहीं समझ रहे सेमीकंडक्टर भी. सर मेनी टाइम्स आई डोंट अंडरस्टैंड सर. आई हाउ टू द मेनी टाइम द मोमेंट फर्स्ट टाइम. लिसन लिसन अफीफ द मोमेंट फर्स्ट टाइम यू डोंट अंडरस्टैंड स्टार्ट कर दो. नहीं तो फर्स्ट टाइम मैडम बोलेगी वो मैंने बताया था उस दिन क्यों नहीं पूछा तुमने. यस सर. जब भी मैं वो सिखा रही थी तभी तुमने पूछा. अभी तुमको याद आ रहा है कि वो समझ में नहीं आया. एवरी वन ऑफ यू. जीतू. ओ जीतू. यस. देखो अभी जीतू. हाँ पूछने का क्वेश्चन. टीचर को कोई बुरा नहीं लगता है. नो टीचर विल फील बैड बिकॉज यू आर आस्किंग क्वेश्चन. ऐसा है कोई टीचर. मेरे को बताओ कि सर मैंने क्वेश्चन पूछा तो भड़क गए सर एकदम. क्या पूछता है ऐसा कोई है तो मेरे को बताओ. Yes, पूछना. यस सर. क्वेश्चन पूछने का. द मोमेंट यू डोंट. इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में थी कि नहीं तुम. सर आई वाज देयर. हाँ तो यू ऑल्सो डिन अंडरस्टैंड. सर आई अंडरस्टूड. आई गेव माय पेपर फॉर यूनिट्स. हाँ देख फिर यही ना. तो पीपल आर नॉट अंडरस्टैंडिंग एंड दे आर नॉट इवन आस्किंग. ओके ऑल फाइव फिंगर्स आर नॉट इक्वल. यू अंडरस्टूड द मोमेंट यू अदर्स डोंट अंडरस्टैंड स्ट्रेट आस्क क्वेश्चन. अफीफ. अफीफ जीतू विल यू डू दैट. यस सर. इन फ्यूचर. अरे मिस को बुरा नहीं लगेगा. मिस को लगेगा कि अरे ये लोग पूछ रहे मतलब पूरा ध्यान है ये लोग का एक एक वर्ड. वो शायद और अच्छी तरह पढ़ना चालू करेंगी. इफ आई हैव एक्सप्लेन एंड नोबडी इज आस्किंग क्वेश्चन दैट मींस अंडरस्टूड. नेक्स्ट अंडरस्टूड. नेक्स्ट अंडरस्टूड. खत्म चैप्टर. और तुम्हारे दिमाग में खंडेलवाल सर को बोलेंगे रिकैप करो. इसको कुछ भी पढ़ाने दो. रिकैप की आदत लग जाएगी तो सब चैप्टर डबल डबल बार. Yes, sir. From next time, I'll ask, sir. Please, please. Nobody will refuse for explaining you again. लेकिन तुम ये चैप्टर का रिकैप करूंगा मैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का. लेकिन प्लीज डोंट डू एवरी टाइम लाइक दिस. थैंक यू सर. I'll ask from next time. या प्लीज. हाँ चलो अभी है ना. आई हैव सेंड अ नोट्स टुडे. एडवांटेजेस ऑफ पोटेंशियोमीटर ओवर वोल्ट मीटर. एडवांटेजेस ऑफ पोटेंशियोमीटर ओवर वोल्ट मीटर. जीतू जरा देखो मिला तुमको.
हाँ सर मिला। हाँ अभी वो हम लोग रीड करेंगे सो देट यू नो वी आर सेविंग। पर एक और ध्यान रखो, जो भी मैं कर रहा हूँ उसकी फेयर नोट्स बनाओ, फेयर नोट्स। जो मैं फोटो खींच के भेज रहा हूँ तो उसकी फेयर नोट्स बना के लिखो। ये सब इंटरनल रिलेशन वगैरह सब एक्चुअली तुम्हारे हाथ से लिखा हुआ होना चाहिए, देन यू रीड फ्रॉम देयर। ये फोटो वोटो सब गायब हो जाएगा, सब एक दूसरे को बोलेगा मेरा डिलीट हो गया फोटो, तेरे पास है क्या, भेज इधर भेज उधर, पूरा सत्यानाश। कितने लोग लिख रहे हैं प्रॉपर नोट्स बना रहे हैं एकदम अच्छी तरह से? कितने लोग नोट्स बना रहे हैं? मार्च शेख, आर यू मेकिंग नोट्स? मुझे पता नहीं, रोशनी के ऊपर भरोसा है, वो बना रही होगी नोट्स। रोशनी आप नोट्स बना रही हैं प्रॉपर? यस। और कोनन? कोनन कुरेशी? इसकी तो आवाज एकदम डाउन है, रात भर जागती है, सुबह अब नींद आती है। चलो एडवांटेजेस पढ़ो। नंबर वन जीतू, पोटेंशियल मीटर कैन मेजर पोटेंशियल डिफरेंस वेरी एक्यूरेटली बिकॉज इट डज नॉट ड्रॉ एनी करंट फ्रॉम द सोर्स विच पोटेंशियल डिफरेंस इज टू बी मेजर्ड। याद है गैल्वेनोमीटर गिव्स जीरो डिफ्लेक्शन, मतलब करंट हम लोग विड्रॉ ही कर रहे हैं सेल से, करंट विड्रॉ करते हैं ना तो वो इंटरनल रेजिस्टेंस फ्लक्स सब आता है पिक्चर में, तो इसलिए वी गेट पीडी मोस्ट एक्यूरेटली। ओके नेक्स्ट, ऑन द अदर हैंड, आगे पढ़ो। ऑन द अदर हैंड द वोल्टमीटर मेजर्स पोटेंशियल डिफरेंस लेस देन द ट्रू वैल्यू बिकॉज़ इट ड्रॉस सम करंट फ्रॉम द सोर्स ऑफ व्हिच द पोटेंशियल डिफरेंस इज टू बी मेजर्ड। ये है ना, ये पार्ट विल बिकम क्लियर व्हेन आई टीच यू मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ वोल्टमीटर। के टाइम पे क्या होता है, वो करंट थोड़ा सा विड्रॉ करता है फ्रॉम द सोर्स, इसलिए उसका पीडी थोड़ा सा लेस मेजर करते हैं। अगर पोटेंशियोमीटर का समझो 5 वोल्ट आया तो इसका 4.95 4.96 वोल्ट आएगा, क्योंकि वो करंट लेता है सोर्स से वोल्टमीटर। नंबर 2 सर, पोटेंशियोमीटर कैन मेजर टर्मिनल वोल्टेज एज वेल एज ईएमएफ ऑफ अ सेल वेरी एक्यूरेटली। ऑन द अदर हैंड अ वोल्टमीटर कैन मेजर ओनली टर्मिनल वोल्टेज। याद है ई और वी दोनों मेजर करता है, कौन? पोटेंशियोमीटर। बट ये पोटेंशियोमीटर, बट वोल्टमीटर मेजर्स ओनली वी। याद है हमने ई और वी निकाला था इंटरनल रेजिस्टेंस के टाइम पे, फिर हमने डिवाइड किया था ई वन बाय वी। तो खाली इतना ध्यान रखो, पोटेंशियोमीटर में ईएमएफ भी मिलता है, टर्मिनल वोल्टेज भी मिलता है, वोल्टमीटर में सिर्फ टर्मिनल वोल्टेज मिलता है। नेक्स्ट नंबर 3 नंबर 3 पोटेंशियल So, potentiometer can determine the internal resistance of a cell which voltmeter cannot. You know it. Internal resistance small r हम लोग determine करते हैं formula capital R into L1 upon L2 minus 1. Okay, next. By using a very long wire for the potentiometer, the potential gradient, that is the fall of potential per unit length, can be made as small as required. Therefore, a potentiometer can be used for a measurement of a very small potential difference accurately. अगर लंबा वायर लेंगे ना तो सिग्मा भी बिकम आर बाय एल। सपोज आर इज 10 ओम और ये समझो हमने 50 मीटर का वायर लिए, तो इट विल बिकम व्हाट 0.2 ओम पर मीटर। और इसके कारण है ना क्या होगा, एकदम स्मॉलेस्ट रेजिस्टेंस भी हम लोग मेजर कर सकते हैं, स्मॉलेस्ट वोल्टेज भी मेजर कर सकते हैं, एकदम स्मॉल पीडी भी मेजर करना है तो वी कैन डू इट बाय टेकिंग लेंथ, बिगर लेंथ ऑफ पोटेंशियोमीटर वायर। ओके अभी पॉइंट्स ऑफ डिफरेंस पढ़ लो जरा। ऑन द अदर एंड द वोल्टमीटर कैन नॉट यूज टू मेजर वेरी स्मॉल पॉइंट ऑफ वोल्टमीटर और पोटेंशियोमीटर फिर वो डिफरेंस डिस्टिंग्विश रीड करो। हां डिस्टिंग्विश, it can measure potential difference between two points, it can measure potential difference as well as emf of a cell, it cannot measure internal resistance of a cell, it can measure the internal resistance of a cell, it can measure potential difference directly, it cannot measure potential difference directly, it cannot measure very small potential difference very accurately, it can measure very small potential difference accurately, it is easily portable, it is not easily portable. पोर्टेबल है ना, ऐसे उठा के ले जाने तो पोटेंशियोमीटर को बड़ा सारा वो वुडन ब्लॉक यहाँ से वहां, और जो वोल्टमीटर रहता है छोटा सा ऐसा वो रहता है, उसको लेके घूम सकते हैं हम लोग। इसके साथ दिस चैप्टर गेट्स ओवर। नाउ आई विल डू काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस एंड रेडिएशन। टाइटल लिखो,
kinetic theory of gases and radiation. मैं इसको KTU की बोलता हूँ in short. So kind. क्या? Kinetic theory of gases. Kinetic theory of gases. Assumptions made in the kinetic theory of gases. Understand? Okay, understand all of you. Assumptions made in the kinetic theory of gases. अबे ना सबसे पहले मैं बोलता हूँ ये assumptions आए क्यों? Suppose ठीक है ना, एक बात समझो आप लोग, जरा ध्यान से देखो. मैं चैप्टर को इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ थोड़ा स्काई में. सपोज एक कंटेनर है जो कि परफेक्टली ट्रांसपेरेंट है. ट्रांसपेरेंट मतलब कोई अगर चलते चलते जाएगा तो उसको दिखाई या टकरा जाएगा इससे. इतना ट्रांसपेरेंट, इतना साफ सफाई करके मस्त एकदम चमका के रखता है उसको, दिखता ही नहीं है कि कंटेनर है. उसके अंदर अगर मैं कलरलेस गैस घुसा दूं, एकदम हाई डेंसिटी की गैस गैस गैस, लेकिन कलर नहीं है उसका, यू कांट सी दैट देयर इज अ गैस इनसाइड. ऑलराइट, फिर इसको बंद कर दो. बाहर से देखो तो कुछ नजर आता है, बाहर से देखो तो कुछ नजर आता है, क्योंकि ट्रांसपेरेंट कंटेनर ट्रांसपेरेंट, अंदर कलरलेस गैस. ये दिस इज व्हाट आई डोंट लाइक. कोई बोलता ही नहीं है. नो सर, कुछ दिखता है अंदर? कुछ नहीं दिखता है. ऑलराइट, लेकिन अंदर कुछ तो है. उसका पता क्यों चलता है बालों में? क्योंकि गैस इज एक्सर्टिंग लॉट ऑफ गैस. क्या एक्सर्ट करती है वॉल्स ऑफ कंटेनर के ऊपर? प्रेशर. दैट इज राइट. मतलब देयर इज समथिंग व्हिच यू कांट सी बट इट इज शोइंग इट्स प्रेजेंस. मतलब वो दिखता तो नहीं है लेकिन वो बताता है मैं हूं अंदर, क्योंकि इट इज एक्सर्टिंग लॉट ऑफ प्रेशर. इसलिए सवाल उठता है कि गैस में कुछ तो है जो हमको दिखाई नहीं देता, इसलिए हम लोग करते हैं अजम्पशन. तो वेरी फर्स्ट अजम्पशन इज व्हाट, यू नो, ऑल गैसेस कंसिस्ट ऑफ लार्ज नंबर ऑफ, वेरी वेरी लार्ज नंबर ऑफ टाइनी वेल सेपरेटेड पार्टिकल्स व्हिच आर कॉल्ड मॉलिक्यूल. गैस के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे नन्हे मुन्ने पार्टिकल होते हैं जिनको हम कहते हैं मॉलिक्यूल. Molecules of the gas are solid, liquid, and solid, rigid, and have perfectly elastic collision. Next time, mic bandh karo.